अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक काढ़ा और जो नज़ला ज़ुकाम के लिए है और बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है, फ़ायदेमंद है। तो चले हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह। 2 गिलास हम पानी लेंगे। इसमें हम 1 चम्मच चीनी डालेंगे और ये सारा मसाला डाल देंगे। 3 मैंने लहसुन के जवे लिए हैं, थोड़ा सा अदरक लिया मैंने और बाकी थोड़ी सी दालचीनी ली है। अब हम इसे इतना पकाएंगे कि जो 2 गिलास पानी हमने डाला था ये 1 गिलास पानी रह जाए। अब आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा तैयार हो गया है बनके। अब हम इसमें चुटकी भर पत्ती डालेंगे थोड़ी सी। अगर आपके पास शहद है तो थोड़ा सा शहद डालेगा, ठीक है। थोड़ा सा शहद ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। गुड़ ऐड कर देगा आप इसमें। पहले हमारा काढ़ा रेडी हो गया, हम इसको गिलास में निकाल लेते हैं। मैंने काढ़े को छान लिया। आई होप सो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड अल्लाह हाफिज़।